अस्सलामुअलैकुम जी। तो आज हम लोग जा रहे हैं सजीकोट और हमारे साथ हैं लाहौर से मेहमान अशर भाई। जट भाई अपना इंट्रो दे। मैं गुजरावाला से और ये साथ अहमद भाई हैं, ये भी हैं यहाँ लाहौर से। और ये हमारे साथ एक मरा हुआ बंदा भी है। ये हम एक लाश भी वहाँ पे ठिकाने लगाएंगे इंशाल्लाह सजीकोट पे। हम सजीकोट जा रहे हैं, लेकिन सजीकोट का जो रास्ता है वो तकरीबन आपको 2.25 घंटे लगेंगे टेक्सला से जाते हुए, क्योंकि हम टेक्सला में स्टे किया हुआ था हमने। तो अभी हम सुबह निकले हैं तकरीबन 7:30, तकरीबन अभी 8:30 का टाइम है। और हम जब ये अभी हम रोड पर है, हानपुर रोड नाम है इसका। तो हानपुर रोड से हम जाएंगे अब्बोत्ताबाद और अब्बोत्ताबाद से हम फिर सजीकोट की तरफ जाएंगे। आप सबको पता है कोरोना बड़ा पीक पे है, तो अहमद और जट आपका मास्क किधर है? हम क्या बोल रहे हैं? तो ये पेन क्यों नहीं रहे जट भाई? बंदा है ही नहीं। वो आप चले जी आपको व्यू दिखाते हैं। वाटरफॉल की तरफ जाना है और सीन इसके हाइकिंग बहुत ज़्यादा है। मैं भी। तो अभी हम चलते हैं नीचे बीच जाते हुए। तो ये हमारे जट भाई शूज़ किधर हैं आपके? ये आपने शूज़ नहीं उतार दिए हैं यार, ये बड़ा मुश्किल हो रही थी चलने। ये जगह बहुत स्लिपरी है, जिसकी वजह से ना जट भाई ने हमारे शूज़ उतार दिए हैं। तो आपको एडवाइस यही है कि अगर आप लोग पूना आए वाटरफॉल देखने जाएं तो जॉगर अच्छी तरह लेके आए। तो कुछ पाने के लिए तो कुछ खोना पड़ता है। तो अभी तो हम लोग बड़े आराम से जा रहे हैं नीचे, और नीचे जाते हुए तकरीबन 10-15 मिनट लगते हैं। लेकिन हमें रास्ते में जो भी बंदा मिल रहा है वो कह रहा है नीचे ना जाओ क्योंकि ऊपर नहीं आने होता। तो अभी मैं कोशिश करता हूँ मुझे कोई रास्ते में बंदा मिले जिससे हम रिव्यूज़ लें कि ऊपर आते हुए कैसा सिस्टम है।
अच्छा जी, तो मेरे साथ अभी अहमद भाई हैं, ये इस्लामाबाद से आए हैं। और अहमद भाई बताएं कि जी आप नीचे गए, नीचे कैसे व्यू सारा सीन था, और अब आप ऊपर आए हैं, आपको सांस भी चढ़ा हुआ है, तो क्या हालात हैं सारे? नीचे बहुत ज़्यादा खूबसूरत है, हद से ज़्यादा। आप जब जाओगे ना तो सारी थकावट दूर हो जाती है, इतनी प्यारी जगह है, बहुत ही ठंड है। लेकिन जो चढ़ना उतरना है ना, उतरना फिर भी ठीक है, लेकिन जो चढ़ना है ना टोटली सीधी है। अब आप नीचे जाओगे तो आप हाथ पकड़ोगे ऐसे से उतरना पड़ता है, तो इतनी बिल्कुल सीधी स्लोप है। ये बस इसका रास्ता अगर थोड़ा सा अच्छा होता है ना, लेकिन व्यू आप जब नीचे जाएंगे ना आप बोलेंगे भाई जन्नत है। चलें जी, हम आपको नीचे व्यू भी दिखाते हैं और स्टीप रास्ते भी दिखाते हैं सब। थैंक यू अहमद भाई, थैंक यू। अच्छा जी, तो रास्ता तो इतना स्टीप था कि मैंने बिल्कुल मोबाइल निकालने की ज़रूरत नहीं की। और अभी ये देख लें कि ये लास्ट पॉइंट है और ये वाटरफॉल है सामने। और ये देख लें, ये रस्सी हम यूज़ कर रहे हैं ताकि आराम से नीचे जा सकें। ये हमारे अहमद भाई जा रहे हैं नीचे।